जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। इस दुनिया में जैसे आज आपने देखा हो कि बेंगलोर में एक बेचारी जो काम कर रही थी, एक लेडी, उसको आज हिमेश रेशमिया ने जो है वो उसके गाने को प्रोत्साहित किया और वो हजारों लोगों के बीच में आ गई है। तो क्यों ना हम डिजिटलाइजेशन के जमाने का फायदा उठाएं और जेन्युइन लोग, जो सच्चे लोग हैं, वो सामने आए। फेक लोग मौजों की रवानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है। एक जज्बा है अंदर, तो उसको प्रोत्साहन मिलना चाहिए। और आज क्योंकि डिजिटलाइजेशन का ज़माना है, आज आप हमारे घर में रहकर ये सब कर रहे हैं। हमारे ज़माने में तो ये नहीं था, है ना। हम तो जो है वो ट्रंक कॉल किया करते थे और टेलीग्राम भेजा करते थे चीज़ों के लिए। लेकिन अगर ये है चीज़ें, तो हम चाहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में हमारी बात सब लोगों तक पहुँचे और हम एक जेन्युइन टैलेंट को, न केवल ये बल्कि और भी कोई भी हो, मौजों की रवानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार